आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान और बहुत ही अच्छी रेमेडी लेके आई हूँ। ये होममेड रेमेडी है जिसमें बहुत ज़्यादा इजी और नेचुरल मेथड्स के साथ मैं आपको कहवा बनाना सिखाऊंगी। ये खुश्क खांसी के लिए, गले के लिए और नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत ही मुफीद है। तो इसके लिए बहुत ही थोड़े से इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि हर घर में अवेलेबल होते हैं। उसमें हमने शामिल करना है इसमें सौंफ, हाफ टी स्पून, 2 सब्ज़ इलायची, 2 इंच के दालचीनी के टुकड़े, 1 टेबलस्पून पुदीना, 2 इंच मिर्ची का टुकड़ा, आधा लीमू। तो चलते हैं अब अपनी रेमेडी की तरफ। पैन में मैंने 2 कप पानी लिया है और उसको मैंने मीडियम फ्लेम पे बॉयल होने के लिए रख दिया है। अब हम इसके उबलने का वेट करते हैं। पानी ने बॉयल होना स्टार्ट कर दिया। अब हम इसमें ऐड करते हैं पुदीना, दालचीनी, सब्ज़ इलायची, मिर्ची का टुकड़ा और थोड़ी सी सौंफ। अब हम इसका फ्लेम जो है उसको हम मीडियम कर देंगे, मीडियम टू लो, ताकि अच्छी तरह से पकना शुरू कर दे। और इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक ये 2 कप पानी जो है वो 1 कप रह जाए। जी व्यूअर्स, ये देखें इसका कितना अच्छा सा कलर आया है और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। इसको बच्चे बड़े सब बहुत शौक से पी लेते हैं। तो ये अब हमारा पानी जो है वो तकरीबन 1 कप हो गया है। अब हम इसको कप में सर्व करते हैं। अब हम इसमें ऐड करते हैं 1 टीस्पून हनी। इसको कभी भी आप ना चूल्हे पे मत ऐड कीजिएगा, इसको हमेशा नीचे उतार के फिर ऐड करते हैं। आपकी मर्ज़ी, आप इसमें हनी ऐड कर लें या आप इसमें चीनी ऐड कर लें। इसके बाद हम इसमें ऐड करते हैं लेमन जूस, हाफ लेमन जूस। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करें और इसको एंजॉय करें। आई होप व्यूअर्स आपको मेरी आज की रेमेडी बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद आए तो आप इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अब हम इसमें ऐड करते हैं 1 टीस्पून हनी। इसको कभी भी आप ना चूल्हे पे मत ऐड कीजिएगा, इसको हमेशा नीचे उतार के फिर ऐड करते हैं। आपकी मर्ज़ी, आप इसमें हनी ऐड कर लें या आप इसमें चीनी ऐड कर लें। इसके बाद हम इसमें ऐड करते हैं लेमन जूस, हाफ लेमन जूस। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करें और इसको एंजॉय करें। आई होप व्यूअर्स आपको मेरी आज की रेमेडी बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद आए तो आप इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।